प्रॉब्लम पता है क्या है? अगर आप अच्छी फैमिली से हो, आपके पास खाने के लिए खाना है, रहने के लिए घर है और घूमने के लिए एक बाइक है, तो अब माइंड क्यों काम करेगा? अगर आपका पेट पूरा ऊपर तक भरा है तो फिर आपका माइंड खाने के बारे में क्यों सोचेगा? बट अगर आपका पेट खाली है तो आपका माइंड कहेगा खाना ला, कैसे भी ला। बाहर की कंट्री में जब बच्चा 18 साल का होता है तो वो उसे निकाल देते जाओ, खुद कमाओ खुद कहो, वो डिसीजन लेने की पावर आपके हाथ में दे देते हैं। बट इंडिया में 30 साल के बच्चे के डिसीजन उसके माँ बाप ले रहे हैं। उसके माइंड में जंग लग चुकी है, इसलिए जो यूथ है वो दिन पे दिन खराब होती जा रही है।